अगर आप भी ऐसे इंसान हो जिन्हें लगता है अगर प्लेन क्रैश हुआ तो मरना तो तय है, तुम मजाक से हटकर आप बिल्कुल गलत हो। लेकिन खुद ना खास्ता अगर आप जिस प्लेन में बैठे हो और वह क्रैश होने वाला हो, सबसे पहले घबराना तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि आपका प्लेन कुछ इस तरह से अलग हो जाएगा और नीचे गिरते वक्त पैराशूट भी खुल जाएंगे, जिससे कि केबिन की स्पीड कम हो जाएगी और आपको झटका ना लगे। इसके लिए सीट बेल्ट भी और इसके नीचे शॉक अब्जॉर्बर भी है। जिस जमीन पर गिरेंगे तो झटके से बचाएगा, पानी में गिरेगा तो डूबने से बचाएगा। और पायलट का क्या होगा? पायलट आपको नीचे पूछकर खुद ऊपर चले जाएंगे और इसका बटन पायलट ही दबाएगा।